देखिए दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा आप अपने Oppo A1 के में रिंगटोन कैसे लगाएं। सबसे पहले आपको सेटिंग्स में जाना है। उसके बाद में आपको साउंड और वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको रिंगटोन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आप जैसे नीचे आएंगे, यहाँ पर आपके जो फ़ोन में रिंगटोन आती है वह मिलेंगी। इन पे क्लिक करके पीछे आ जाना है, वह लग जाएंगी। और ऊपर कस्टम सेलेक्ट फ्रॉम फाइल्स, इस पे क्लिक करके और आप म्यूजिक लिस्ट में आ सकते हैं। और यहाँ से अपने मनपसंद सॉन्ग्स डाउनलोड किए हुए रिंगटोन्स लगा सकते हैं। सेलेक्ट करके और पीछे आ जाना है, वह लग जाएंगे। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करना ना भूलें।